हेलो फ्रेंड्स, वेलकम टू माय चैनल राइटिंग स्किल। आज मैं आप सबके लिए वर्कशीट लेकर आई हूँ। सो लेट्स स्टार्ट। लुक एट द पिक्चर्स एंड राइट द मिसिंग लेटर्स। ये पिक्चर किसकी है? टीथ, TEETH, टीथ। नेक्स्ट पिक्चर है व्हील, WHEEL, व्हील। नेक्स्ट पिक्चर है KNEE, नी। नेक्स्ट पिक्चर है पील, PEEL, पील। नेक्स्ट है वीप, WEEP, वीप। DEER, डियर। TREE, ट्री। नेक्स्ट पिक्चर है EEL, ईल। SHEEP, शीप। नेक्स्ट क्वेश्चन है रीअरेंज द लेटर्स एंड राइट द करेक्ट वर्ड। जंबल करके लिखे हुए हैं लेटर, इनको वर्ड में लिखने हैं। SEED, सीड। HEEL, हील। DEEP, डीप। NEED, नीड। JEEP, जीप। Thanks for watching.